हिचकी आने का मेन रीजन ये नहीं है कि कोई हमें याद कर रहा है। इसके पीछे एक बायोलॉजिकल प्रोसेस होती है। हमारे शरीर में एक मसल है जिसको कहते हैं डायाफ्राम। ये डायाफ्राम जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो तेजी से हवा लंग्स के अंदर जाती है और उसी टाइम पर वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती हैं, जिससे हिक जैसी आवाज आती है और इसे ही हिचकी कहते हैं। जल्दी जल्दी खाना खाना, ठंडा या गर्म खाना खाना, जोर जोर से हंसना, इन सब से भी हिचकी आती है। इसलिए अगली बार जब भी आपको हिचकी आए तो आप समझ जाइए कि आपका डायाफ्राम कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है।